भाई एक हमारे साइज का पेटीकोट दे दो यार। पागल वाला क्या जी, आदमी साइज कौन सा पेटीकोट आता है? मंगल ग्रह से आया है क्या? यार इतना बारिश हो रहा था, हम पेटीकोट नहीं पहनेंगे जी? हाँ, ऐसे भीगते जाएंगे बिना पेटीकोट के? अरे तो मंद बुद्धि, उसको पेटीकोट थोड़ी ना रेनकोट कहा जाता है। रेनकोट जो प्लास्टिक आता है बारिश में पहना जाता है। सफा बुड़बके हो का जी, मंगल ग्रह से आए हो? हम भी तो वही बोल रहे हैं ना, हम भी तो वही बोल रहे हैं कि दे दो। हम भी तो तभी से वही बोल रहे हैं ना। अरे तो तुम पेटीकोट कह रहे हो, पेटीकोट थोड़ी होता है, रेनकोट होता है। चल चल भाग जा, सुबह सुबह दिमाग खराब करने के लिए चला यार। पेटीकोट रेनकोट को पेटीकोट कह रहा है, पेटीकोट अलग होता है, रेनकोट अलग होता है, वही कह रहा है, तभी से मांग रहा है पेटीकोट कह रहा है रेनकोट।